आप सोचते हो आप सिर्फ एक इंसान हो, गलत। आप पूरे ब्रह्मांड हो। धरती आपकी हड्डियां, आपकी ताकत। जल आपका खून, आपकी भावनाएं। अग्नि आपकी भूख, आपका ऊर्जा, आपका गुस्सा। वायु आपकी सांस, आपके विचार। आकाश वो जगह जहां सब कुछ घटता है। जब ये पांच तत्व बिगड़ने लगते हैं तो आपका शरीर बोलता है बीमारी के रूप में। और जब इन्हीं पांच तत्वों का आपके शरीर में संतुलन होता है तो आपका शरीर सिर्फ शरीर नहीं बल्कि प्रकृति है। फॉलो कीजिए ऐसे ही आयुर्वेदा प्लस एंसेंट नॉलेज के लिए।